एक घना सा जंगल था। उस जंगल में ऊंचे ऊंचे पेड़, हरी हरी झाड़ियां और मीठी नदियां बहती थीं। उसी जंगल में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। उसका नाम था चिन्नी। चिन्नी बहुत ही नन्ही, प्यारी और समझदार चिड़िया थी। उसका घोंसला एक आम के पेड़ पर बना हुआ था। चिन्नी अपने माता पिता के साथ खुशी खुशी रहती थी। रोज सुबह वो सूरज निकलने से पहले उठ जाती, मीठा सा गाना गाती और पूरे जंगल को जगा देती। जंगल के सारे जानवर चिन्नी की आवाज़ सुनकर खुश हो जाते थे। एक दिन की बात है, बारिश का मौसम आने वाला था। आसमान में काले बादल छाने लगे थे। चिन्नी की माँ ने कहा, बेटी, अब हमें अपने घोंसले को मजबूत करना होगा, वरना तेज बारिश में ये टूट सकता है। चिन्नी तुरंत काम में लग गई। वो सूखी टहनियाँ, पत्ते और नरम घास इकट्ठा करने लगी। पास ही रहने वाली गिलहरी और तोता भी उसकी मदद करने आए। सब मिलकर घोंसले को मजबूत बना रहे थे। लेकिन उसी जंगल में एक कौवा भी रहता था, जो बहुत आलसी था। वो चिन्नी को देखकर हंसने लगा और बोला, इतनी मेहनत क्यों कर रही हो? बारिश आएगी तो देखी जाएगी। चिन्नी ने मुस्कुराकर कहा, मेहनत करने से ही मुश्किल समय आसान बनता है। कुछ ही दिनों बाद जोरदार बारिश शुरू हो गई। तेज हवा चलने लगी, पेड़ झूमने लगे, कई जानवरों के घर टूट गए। कौवे का घोंसला भी गिर गया। वो बहुत परेशान हो गया। लेकिन चिन्नी का घोंसला सुरक्षित था, क्योंकि उसने समय रहते मेहनत की थी। बारिश के बाद एक और मुसीबत आई। जंगल में खाने की कमी हो गई। छोटे छोटे जानवर भूखे रहने लगे। चिन्नी ने ये देखा तो उसका दिल भर आया। उसने सोचा, अगर मैं सबकी मदद कर सकूं तो कितना अच्छा होगा। चिन्नी ने जंगल के राजा शेर के पास जाकर कहा, महाराज, हमें मिलकर सबकी मदद करनी चाहिए। शेर को चिन्नी की बात बहुत अच्छी लगी। उसने सभी जानवरों की बैठक बुलाई। चिन्नी ने सुझाव दिया कि सब जानवर अपने अपने हिस्से का खाना इकट्ठा करें और ज़रूरतमंदों में बांटे। सब जानवरों ने मिलकर ऐसा ही किया। कौवे को भी खाना मिला। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। वो चिन्नी के पास आया और बोला, मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा मजाक उड़ाया था, लेकिन तुमने सही रास्ता दिखाया। चिन्नी ने कहा, गलती मान लेना भी बहादुरी है। कुछ समय बाद जंगल फिर से खुशहाल हो गया। चिन्नी की समझदारी और हिम्मत की वजह से पूरे जंगल में शांति और खुशी फैल गई। सभी जानवर उसे प्यार और सम्मान देने लगे। कहानी की सीख,